नमस्कार दोस्तों, मैं आदिल आप सभी का आयुर्वेदा एंड हेल्थ चैनल में स्वागत करता हूं। वैसे तो सर्दी जुकाम एक आम सी बीमारी है जिसे नेसोफेरिजाइटिस तथा राइनोफेरिजाइटिस नाम से भी जाना जाता है, जो श्वसन तंत्र में फैलने वाला एक तरह का संक्रामक रोग है, जिसके कारण गले में खराश, खांसी के साथ साथ सिर में दर्द या फिर कभी कभी सीने में दर्द होती है, जो सामान्यतः एक हफ्ते के अंदर ठीक हो जाते हैं। वैसे इन सब बीमारियों का प्रमुख कारण राइनो वायरस है। कुछ भी हो, एक हफ्ते के लिए परेशान करके रख देता है। एक तरह से कहे तो जुकाम होना भी ठीक है, जिसमें हमारे शरीर के विषैले तत्व बाहर निकल जाते हैं, लेकिन जब यह बार बार या फिर कहें जल्दी जल्दी होने लगे तो इस स्थिति में शरीर के लिए खतरनाक साबित होता है। ऐसी कुछ जानकारियों के लिए हम प्रमुख 2 बिंदुओं पर बात करेंगे। नंबर 1, एक ऐसा उपाय जिससे आपको जुकाम होगा ही नहीं और मस्तिष्क की सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी। नंबर 2, अगर ऊपर बताए गए उपाय को आपने नहीं अपनाया और जुकाम हो गया है तो इस स्थिति में क्या करें। शुरू करने से पहले बता दें, अगर अभी तक आपने आयुर्वेदा एंड हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब कर लें, जिसमें हम सेक्स से रिलेटेड तथा हेल्थ, स्किन, प्रेगनेंसी एंड चाइल्ड, वेट लॉस, हेल्दी फूड एंड ड्रिंक, ब्यूटी तथा न्यूज अपडेट से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर 1 की बात करते हैं। वैसे यह उपाय उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें जुकाम कभी हो ही ना। उसके लिए एक बहुत ही जबरदस्त तथा असरकारी और आसान सा घरेलू उपाय है। करना क्या है, आपको रात को सोने से पहले सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल की थोड़ी सी मात्रा चम्मच या फिर कटोरी में गुनगुना कर 3 से 4 बूंदे नाक में डालकर ऊपर की ओर तेजी से सूंघें, जिससे तेल अंदर चला जाए। ऐसा करने से नाक से संबंधित कोई रोग हो ही नहीं सकता, तथा साथ ही साथ मस्तिष्क हल्का रहेगा, सिर दर्द, भारीपन सब कुछ ठीक हो जाता है। शुरुआत के दिनों में 1 हफ्ते तक यह क्रिया डेली करें, उसके बाद हफ्ते में 1 बार करते रहें। अब बात करते हैं नंबर 2 की। इसमें अगर आपको किसी तरह भी जुकाम हो गया हो तो उसके लिए किसी बर्तन में 1 लीटर पानी को लेकर गर्म करें जब तक पानी उबलने ना लगे। फिर पानी को नीचे उतार कर रखें। उसके बाद किसी कपड़े से अपने सिर तथा पानी के बर्तन को इस तरह से ढकें कि पानी की भाप बाहर ना निकलने पाए, और मुंह तथा नाक से तेजी से सांस लें जिससे भाप अंदर जाए। यह क्रिया तब तक करते हैं जब तक पानी से भाप निकलना बंद ना हो जाए। याद है, इस क्रिया के दौरान अपनी आंखें बंद रखें। इससे अच्छा कोई उपाय है ही नहीं जुकाम को तुरंत ठीक करने का, वो भी बिना किसी नुकसान के। इससे शरीर का भारीपन, सर दर्द, नाक का बहना, गले की खराश, सीने में जमा बलगम तथा सीने का दर्द, सभी परेशानियां तुरंत ठीक हो जाएंगी। इस क्रिया को सुबह तथा शाम को सोने से पहले करें, बाद में आवश्यकता अनुसार अपनाते रहें। वही कुछ लोग सोच रहे होंगे ये तो यार बहुत ही कठिन है, इसको कौन करेगा, तो उनके लिए आधा गिलास पानी में थोड़ी सी मात्रा नमक तथा हल्दी की मिलाकर गुनगुना करें और गरारे करें, जिससे गले की खराश, नाक का बहना, सिर दर्द की शिकायत दूर होगी। रोजाना शहद और अदरक को मिलाकर सेवन करें, जल्दी आराम मिलेगा। तुलसी, पुदीना, काली मिर्च, अदरक, पिपरी की थोड़ी थोड़ी मात्रा मिलाकर चाय बना लें और उसे धीरे धीरे पिए, जल्द आराम मिलेगा। इस चाय या फिर कहे काढ़े में दूध का सेवन ना करें। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें तथा ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, जिससे और लोगों तक यह जानकारी पहुंच सके। साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।